कव्वे भेया मैं बहुत दुखी हूँ पहले कभी भी हमारे जंगल में ऐसा नहीं हुआ लेकिन आप तो हर किसी पक्षी की कोई न कोई चीज चोरी हो रही है पता नहीं कौन चोर गुलसाया है हमारे इस जंगल में मैं भी इस वज़ा से परेशान हूँ बहुत जालम है वो अगर मुझे पता चल जाए तो कभी न चोड़ो उसे मुझे तो ऐसा लग रहा है जे चोर हमारे जंगल का नहीं है जब हम दाना लेने बाहर जाते हैं तो कोई दूस्टे जंगल से आकर हमारा भोचन और चीज़ें च हमें थोड़ा हुश्या रहना होगा तमाम पक्षी बहुत तांग हैं और हर तरफ चोर को ढूनने की बाद चर रही है मेरी मानों तो अब मेरे साथ जाया करो हम भी अपना दाना खुद ही ढून लाया करेंगे अगर पकड़ेगे तो सब पक्षी मिलकर हमें जंगल से निकाल हम पराने बासी हैं इस जंगल के खुद भी तो नहीं देते ना दाना पक्षी हमें लाकर आखर हम बड़े भी हैं जंगल के अब तुम जाओ और चल्दे से कबूतर की तरफ जाओ मैंने देखा है वो अभी अभी पहाड़ों की तरफ जा रहा था हाँ हाँ उदर ही जा रहा और कवाक बुतर का सारा भोजन जो उसने जमा किया हुआ था चोड़ी करके भाग जाता है इससे अच्छा तो ये है मैं ये जंगल ही छोड़ दूँ इतनी मुश्कल से सारी गर्मियों में दाना अकठा किया और कल मेरा सारा भोजन को उठा ले गया हम सब परिशान हैं सब क साथ ही ऐसा हो रहा है आप लिए जंगल छोड़ने की बात ना करें आपके पूरवर्ज भी इसी जंगल में रहते आए हैं और मेरे भी पहले कभी ऐसा ना था हम जल्दी चोड़ को पकड़ लेंगे और सब ठीक हो जाएगा देख लिना जब भी पकड़ा मैं ही पकड़ूं कवे बना तुम्हारे घर से चोर को क्या मिलता इसी लिए तो वो जाते हुए मेरा घोंसला तोड़ गया बस मिल जाए एक बार छोड़ूंगा नहीं उसे सुनो जी एक फरमाईश है अगर पूरी कर दो तो क्या अब कोई नहीं शेतानी आगी तुम्हारे दमाग में नहीं न पताओ भी अब मैंने आज अपने मैक के जाना है तो फिर जाओ मैं क्या करूं है ना तुम्हारे करने का काम भी मैं जब भी अपने मैक के जाती हूं सब मुझे ताने देते हैं तुम्हारा पती है ही नकमा मेरे पास कोई जुलरी चो नहीं होती आप प्लीज मुझे वो रान यसे भी वो चिडिया अपना हार उतारती ही कब है, जो मैं चोही करके तुम्हीं हिला दूँ। तुम्हें शायद पता नहीं, रानो चिडिया जब नदी पड़ पानी लेने जाती है, तो वो अपना हार घर ही रख कर जाती है, मैंने बहुत दफ़ा देखा है, प्लीज आप मेरी ये परातना पुरी कर दो फिर कोई और नहीं करूंगी अब तुम इतनी जिद कर ही रही हो तो कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा ये हुई ना बात मेरा कालू, सुंदर पत्ती तुम जैसा तो कोई नहीं इस जंगल में पस करो, अब ज्यादा मक्ष ना लगाओ मैं जा रहा हूँ, बहुत तेज है हर किसी पर नज़र रखती है मेरी पतनी हार तो बड़ा है, और चिडिया भी नहीं है मुका अच्छा है और कवाद जल्दी से हार उठा कर निकल जाता है रानो चिडिया जैसे ही अपने घर आती है अपना हाद ना दे कर वो तो रोने लगती है पाकिसा पक्षी भी अकठे हो जाते है हाए हाए, मेरी तो किस्मती खराब जो मैं गई नदी की तरफ मैंने सोचा कौन चराएगा मेरे इस हार को सबको पता है ये मेरी मा की निशानी है और मेरे पास था ही क्या एक मेरी मा की निशानी ही थी वो भी कोई जालम उठा ले गया जल्दी से चुपा लो और हाँ, जगल से बाहर जाके पहना इसे आप तुम जाओ अपने मैंके और मैं जाता हूँ चुडिया की तरफ अगर मैंना गया तो सब मुझ पर शक करेंगे हाँ हाँ, तुम जाओ और मैं भी जाती हूँ अपने मैंके, तुम्हारे लिए अपने मा के हाथ की बनी चूरी भी लेकर आउंगी आगर इतना ख्या रखते हो तुम मेरा मेरे कहने पे सापक्षियों की चूर्या करते हो तुम और फिर ऐसे कव्वी अपने मैंके और कवा चुडिया की तरफ चलता है वो आगया कव्वा भी, ये बड़ा है इससे पोचते हैं शायद इसे कोई खबर हो कव्वे, आज तो हद ही करती उस चूर ने इस बिचारी चुडिया की मां की निशाने को उठा कर ले गया है इससे बढ़कर क्या जुरम होगा देखो कैसे रो रही है बिचारी चुडिया पता चला था मुझे इसलिए तो आया हूँ इसे तसलिदेने रानो चुडिया, तुम गबराओ नहीं मैं ढून लूँगा उस चूर को और फिर इसे तुम सब के सामने जूते मार मार कर इस जंगल से निकालूँगा बस थोड़ा धीरिज रखो हाई मेरी बेटी, ये हार तुमने कहां से लिया है ये तो बहुत सुन्दर है तो रंत पूरी करता है और फिर ऐसे ही शाम हो जाती है मा, मैं अब चलती हूँ ये तुम्हारी छोटी बेहन के इतनों से कह रही थी मैंने जाना है अपनी बेहन के पास इसे भी सार लेती जो मैं कर ले आउंगी उसे हाँ हाँ, क्यों नहीं अब तो इसका जीजाजी रंग बरंगे खाने भी रोज लाता है चलो, ये भी दोल चार दिन खा लेगी और वो दोनों बेहने वापस चलती है दीदी, ये हारा अपने अतारहियों लिया तुम्हें नहीं पता हमारे जंगल में चोरियां बहुत हो रही है ये बहुत कीमतिहार है इसलिए उतालिया आ गई हो, मा ठीक थी तुम्हारी खुश्वी हार दे कर बहुत ज्यादा खुश्वी गर्व कर रही थी अपने दमार जी पर ऐसा सुनकर कव्वा थोड़ा अकड जाता है ये मेरी पहन आई है मेरे साथ कल चले जाएगी इसे कोई अमरूद वगरा ही खला दो वो तोते की तरफ जाओ समझ गे ना हाँ हाँ मैं समझ गया और कव्वा चला जाता है मैं अपनी सहेली से मिलकर आती हूँ तुम ज़रा आराम कर लो और कव्वे की पत्नी भी अपनी सहेली की तरफ चली जाती है कितना सुन्दर है ये हार मैं इसे पहन कर देखू मैं कैसे लगती हूँ लेकिन ऐसे क्या मजा तारीफ तो वो जो दूसरे करें मैं इसे पहन कर जंगल के नती वाले रास्ते पर जाकर बैठती हूँ सब पक्षी देकर हैरान होंगे कि इतनी सुन्दर पक्षी कहां से आई है इतना कीमती हार पहन कर और वो ऐसा ही करती है ये हार तो चिडिया का है मैं उसे बताता हूँ जल्दी से जाकर छानो चिडिया जल्दी चलो कोई अप्रिजियत वेक थी तुम्हारा हार पहन कर बिटी है और वो भी बीच रामे कोई डन नहीं उसे आखर मैंने चोर पकड़ ही लिया सच में चलो वो तो मेरी मा की निशानी है अगर एक बार मिलिया तो मैं कभी उसे अपने गले से नहीं उतारूँगी ये हार तुमने कहां से लिया है और कौन हो तुम मैं पासवाले जंगल की कवी हूँ पिंकी है ना मेरा और मेरा जिज़ा है कालू जो इस जंगल में रहता है उसने दिया है ये हार मुझे अच्छा है ना मुझे पता है तुम सबकों मैं बहुत संदर लग रहे हूँ इसलिए आये हो ना सब मुझे देखने ये हार चुप चुप चिडिया अभी नहीं अच्छा तो कालू ने दिया है तुमें ये हार चलो जरा हम भी देखें हमने कभी गोरी ही नहीं किया कालू कौन है चलो चलो आप सब मेरे साथ चलो मेरी दिदी कहती थी मेरा जिजजजी तरा तरा के खाने भी लाता है कभी अमरूद कभी सर्सों के बीज ओ तेरी इसका मतलब मेरे सर्सों के बीज भी मिल गे और वो सब इसके साथ चलते हैं जिजजजी सर्प्राइज देखो मैंने दीदी का हार क्या पहना सापक्षी मेरा पीछा ही नहीं छोड़ते कहते हैं अपने जीजाजी से मलवाओ जिसने इतना संदर हार ला कर दिया हाँ भी कालू कवे लेकिन कवा अपना साथ जुका कर खामोशी रहता है ओ बोलो कालू चोर मिल गया है हमें तुम कहते थे ना कि मैं जूते मार मार कर उसे जंगल से नकालूँगा अब क्या ख्याल है मुझे माफ कर दो ये सब मैं अपनी पत्नी के कहने पर करता था चीडिया ये हार ले लो आप वो तो हम लेंगे ही लेकिन तुम हारी माफी इसी में है कि अपनी स्राली और पत्नी को लो और चले जाओ अपने से स्राली और फेट सा पक्षी मिलकर कालू कवे को उस जंगल से निकाल देते है इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि छोड चाहे कितना है चला क्यों ना हो कभी ना कभी तो अपने कोई नशाने छोड ही देता है